बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह पाक की रहमतों के ज़रिए साया खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों, आज जो रेसिपी हम बनाने लगे हैं, इंतहाई कम बजट में बेहतरीन किस्म का, ज़बरदस्त किस्म का, बिल्कुल बेकरी आइटम ये सैंडविच आपको मिलेगा और इस पे जो लागत है वो बहुत ही कम आएगी। दोस्तों, आप इसको ज़रूर बनाएं। बच्चों के लंच बॉक्स में देना हो या असर की चाय के साथ खाना हो, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपने बाउल ले लेना है और इसमें आपने 2 अंडे तोड़ लेने हैं। अलग-अलग तोड़ के डालें या इकट्ठे ही डाल दें, अलग एक-एक करके आप डाल सकते हैं। इस तरह से डालने से क्या होता है कि पता चल जाता है कि जो अंडा ख़राब हो उसको साइड पे कर देते हैं। लेकिन मैंने बिल्कुल फ्रेश अंडे लाए थे, तो इसी वजह से मैंने एक ही बाउल में दोनों तोड़ लिए हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें लाल मिर्च जो है वो थोड़ी-सी डाल लेता हूँ, आधा चम्मच, और आधा चम्मच ही मैंने इसमें दड़ा मिर्च डाली है। अब इनको अच्छी तरह से मैंने फेंटा लगाना है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे थोड़ी-सी प्याज़, आधी प्याज़ जो है ये मैंने लेनी है, आधा टमाटर लेना है और सब्ज़ मिर्च जो है ये 2 ले लेनी है, छोटी-छोटी बारीक-बारीक काट के। इसमें धनिया जो है वो भी मैंने थोड़ा-सा ले लेना है, 2-3 डंडियाँ जो है वो लेके इनको बारीक काट के ये ऐसे हमने ये सारा मिक्सचर बना लेना है। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपने इसमें नमक भी डाला है, मिर्च भी डाली है, तो ताकि वो मसाले जो है अच्छी तरह से इसके अंदर जज़्ब हो जाएँ। अब जहाँ पे मैंने ले लेना है फ्राई पैन और इसमें मैंने डाल लेना है थोड़ा-सा ऑयल और इस ऑयल में मैं ये सारा मिक्सचर डाल दूँगा। इसकी मैंने एक ही टिक्की बनानी है। तो इसको एक साइड से तकरीबन 2 मिनट मैं ऐसे ढाँप के रखूँगा और उसके बाद आँच हल्की रखनी है। हल्की आंच पे 2 मिनट पकने के बाद आपने इसकी साइड चेंज करनी है। बिल्कुल आपने घबराना नहीं है, बहुत ही आराम और सुकून से पहले साइडों को अलग करें, उसके बाद ऐसे प्लेट लेके इसकी साइड जो है आप चेंज कर दें। ये देखिए, मैंने साइड चेंज कर ली है, इसको भी मैं 2 मिनट पकाऊंगा। उसके बाद मैंने इनको उतार लेना है। ये टिक्की जो एक हमारी बन चुकी है, इसको मैंने उतार के तो ये ऐसे, ये देखिए, ये इसको मैंने उतार के अब इसके ऊपर स्लाइस रखना है और जितना स्लाइस के नीचे हिस्सा आएगा ये मैंने ले लेना है। अब ये देखिए बिल्कुल स्लाइस की तरह हो गया। अब स्लाइस को मैंने रख देना है फ्राई पैन में और फ्राई पैन के नीचे जो है मैंने आग बिल्कुल भी नहीं जलानी है। इसके ऊपर मैंने लगा देना है मायोनीज़, और मायोनीज़ आपका जितना दिल करे उतना आप लगा लें। अच्छी तरह से इस पे मायोनीज़ लगाने के बाद इसके ऊपर मैंने रख देने हैं कुछ खीरे कटे हुए, कुछ टमाटर कटे हुए, और ऐसे जो है जो भी आपको वेजिटेबल मिलें वो अपने छोटी-छोटी काट के इसके ऊपर रख देनी है। लेकिन ये मैं स्लाइस बना के ऐसे इसके ऊपर जो है टमाटर के लगा देता हूँ। उसके बाद मैंने इसके ऊपर लेयर लगानी है खीरे की, और खीरे के ऊपर जो है फिर मैंने वो अंडा जो है वो रखना है। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो मेहरबानी करके मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वह आप तक पहुंचती रहे। ये देखिए, मैंने खीरे और टमाटर जो है वो लगा दी हैं दोनों लेयर। अब इसके ऊपर ये वाला जो पीस हमने काटा था ये रख देना है। इसके ऊपर फिर एक बार मैं मायोनीज़ लगाता हूँ और मायोनीज़ लगाने के बाद फिर एक खीरे की लेयर जो है इसके ऊपर लगाऊंगा और फिर इसको मैंने दूसरे स्लाइस के साथ इसको मैंने ढाँप देना है। इसको मैंने सैंडविच बना लेना है। इतना ज़बरदस्त किस्म का ये सैंडविच जो है कि आपके बच्चे रोज़ाना यही मांगेंगे। ये देखिए, ये खीरे की लेयर भी हमने पूरी कर दी है। अब मायोनीज़ लगा के दूसरा स्लाइस जो है इसके ऊपर रखते हैं। एक चीज़ आपको मैं बता दूं कि वीडियो थोड़ी सी स्किप हो गई है। मैंने जो नीचे वाले टमाटर लगाए थे उनके ऊपर मैंने हल्का सा चाट मसाला छिड़क लिया था। बहुत मज़े का बनता है। तो ये हमारा सैंडविच जो है ये पक रहा है। इसके नीचे आग लगा दी है, बिल्कुल स्लो जो है इसकी मैंने आँच रखी हुई है। तकरीबन 1 से 1.5 मिनट आपने इसको पकाना है। उसके बाद इसके ऊपर आपने घी लगा लेना है ऊपर वाले स्लाइस के ऊपर, और इसको जो है साइड आपने चेंज कर देनी है। ठीक है, इसकी साइड आराम से चेंज कीजिएगा। इसके अंदर से फुली लोडेड है ना, तो इस वजह से ये इसके अंदर से बाहर निकलने का ख़तरा है। तो आपने इसको पलट देना है। ये देखिए कितना प्यारा, कितना ज़बरदस्त किस्म का ये कलर आ गया है। इसी तरह हमने दूसरी तरफ से भी 1.5 मिनट जो है वो रखना है। उसके बाद हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। ज़बरदस्त किस्म का ये सैंडविच आप लोगों के लिए बिल्कुल रेडी है। आपके बच्चों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ये सैंडविच हाज़िर है। मेरे अल्लाह की रहमतें, मेरे अल्लाह की नेमतें आप सब लोगों के घरों में बारिश की तरह बरसती रहे। मेरे वो दोस्त जो परेशान हाल हैं, अल्लाह पाक उनकी परेशानियों को दूर करे। जो बीमार हैं, अल्लाह पाक उनको शिफाए कामिला आजला अता फ़रमाए। इंशाअल्लाह दोस्तों,
अगली रेसिपी में फिर मुलाकात होगी। मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।